हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट चैप्टर इज एरर डिटेक्शन एंड करेक्शन. सो वी स्टार्टेड डेटा लिंक लेयर एंड इन डेटा लिंक लेयर वी डिस्कस द रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ डेटा लिंक लेयर. अगेन आई एम रिपीटिंग, फर्स्ट वन इज फिजिकल एड्रेसिंग, फ्रेमिंग, एरर कंट्रोल, फ्लो कंट्रोल एंड एक्सेस कंट्रोल. एक्सेस कंट्रोल चैप्टर वी डिड, टुडे इट्स एरर कंट्रोल. सो एरर कंट्रोल इज एरर डिटेक्शन एंड करेक्शन. व्हाइल वी आर सेंडिंग एनी फ्रेम फ्रॉम वन नोड टू नेक्स्ट नोड, initially we mention here, yeah, or we can say protocol assign some redundancy bits or redundancy check, and at the receiver end the redundancy check is further verified. Either the redundancy check, according to this check, the bits or the frame bits are correct or having some error. So in error detection and correction, we are starting with the type of errors. We have three type of error: single bit error, multi bit error and burst error. Single bit error, if there is a single change, single bit change in the frame or in the section, here zero is changed into one, this is single bit error. This is multi bit error, two number of errors are there. But in burst error we have more than two errors. So if we have multiple bits or more than two, that then it is called burst error. So the common redundancy method is, initially data is at the receiver, at the sender end, data is passed through the generating function. Generating function means it is any method that we will discuss, either it is parity method or checksum method or CRC method. So generating function means this trailer T2 generating function. Redundancy check is passed along the data, it is transmitted along the data frame, and at the receiver end the same function, that generating function, is used to verify the code, either the received code is correct or having some error. So if the checking function approve it, the frame bits are accepted, otherwise rejected. So after rejection there will be no acknowledgement or maybe negative acknowledgement from the receiver side to sender, and the frame retransmission is required. So next is detection methods. Error detection methods are three: parity method, CRC, cyclic redundancy check, and checksum. Student, parity method have some limitations. So these two are used, CRC and checksum, they are used in maximum of protocols. So parity check is the base for next methods, but the requirement, as per requirement in networking, CRC and checksum is used. Checksum is used in Ethernet. And in token ring, CRC is used. Next one is vertical redundancy check. So students, it started for parity. Parity can be of two type, even parity or odd parity. Let's discuss the parity first. We have two type of parity methods. One is parity can be even, and parity can be odd. Parity can be even for one bit or can be for zero. Odd parity can be for one, can be for zero. But among these four, at a time only one concept can be implemented. If we are using even parity for one, at the transmission time, at the receiver end, again the same principle will be used to verify the checking of code. So VRC in vertical redundancy. Vertical redundancy means the code is arranged in a row format, and that is extra MSB bit is used for even parity generator. Here even parity is used in this figure for one bit, as the data is carrying three ones, so the parity is assigned one. If it was having four ones, then it will be zero. So students, counting ki jati hai number of ones ki. Agar number of ones even hai, तो इवन के लिए यहाँ पर क्या आ जाता, ये येलो पोर्शन में मीन्स पैरिटी आ जाती जीरो. और नाउ इट द नंबर ऑफ वंस आर थ्री, सो बाय मेंशनिंग हियर वन द नंबर ऑफ वंस आर नाउ इवन, एंड दिस इज पैरिटी. दिस पैरिटी इज द रिडंडेंसी बिट इन पैरिटी मेथड, एंड द वन बिट पैरिटी वन बिट इज यू ट्रांसफर्ड फॉर टू द रिसीवर ऑल्सो. एट द रिसीवर एंड इट इज वेरीफाइड आइदर द रिसीव कोड हैव इवन नंबर ऑफ वंस. इफ इवन नंबर ऑफ वंस आर अवेलेबल, then the code is assumed to be correct.
and if is there there is having any problem, means the number of ones are not even, then the code will be treated as errored. Next one is LRC, longitudinal. Longitudinal, vertical is something different, the diagram is something different, but longitudinal, the data is divided into multiple sections, and as per section the parity will be assigned. So vertical, exact vertical means row wise. So column here, VRC and LRC, vertical means column wise, and LRC means longitudinal. It is represented here in reverse format. So students, LRC and VRC, first we have to discuss the limitation of parity method, then we can go for next concept. Let we have a data 10011, and we are assigning parity here. Number of ones are odd, so mention here 1, it becomes even parity. After transmission, let we get 100011. Again, at the receiver end, the method will be verified. As per the method, the number of ones should be even, but here the number of ones are odd. So this code will not be accepted and it will be rejected, as their number of ones are not even. If there is a change of 2 bits, just a minute. If the code is 110011 and parity assigned it is 0, and after transmission let there is change of 2 bits change hua, ek bit humne yahan change kar di, ek bit humne yahan change kar di. Now verify the even parity method. Still even parity method, according to even parity method the code is correct, but as both the codes, ये center side है, ये receiver side है, both the codes are in front of you, you can verify ये हमने bit change की, इसके बाद हमने ये bit change की, तो आप खुद देखिए ये 2 bit हमने change किए हैं, फिर भी ये method verify कर रहा है. Next one is if we have three changes in any data, let this is the code and after parity assignment, here the number of ones are odd, so parity is 1. Let make the number of changes 3. Ek humne ye 1 liya, next bit ye change ki, fir se 0, next bit fir se change kar di, 1, fir se ek bit change ki, aur ab aap check kijiye. Now verify either the method can catch the error or not. Here the number of ones are odd, so number of ones are odd means the parity method rejected, because the number of one should be even, as we are using even parity for 1. It means the parity method can check only 2 bit, can check only 1 bit error, 3 bit error, 5 bit error and 7 bit error. Fail, the parity method fails when there are even changes. Even changes means 2 changes, 4 bit change, 6 bit and 8 bit. So this is the limitation of parity method, otherwise it is very easy to use. So this have limitation, that's why we move for VRC and LRC combined, that is 2 dimensional. So 2 dimensional, it is not mentioned here, so it is there, LRC and VRC they have mentioned here. So let's have the example. According to this diagram, we have first row, second, third, fourth, fifth, sixth and seventh. The data is divided into multiple sections of 4-4 bit. Now assign even parity for 1. एक बार आप इसको longitudinal way में लगाएंगे, एक बार इसको vertical way में लगाएंगे. तो longitudinal इन्होंने indicate किया, this is longitudinal LRC. Longitudinal bit means हॉरिजॉन्टली जो हम ले रहे हैं यहाँ पर सेक्शन, इसमें देखा नंबर ऑफ वंस आर 4 तो 0, नेक्स्ट में नंबर ऑफ वंस 1 है सेकंड रो में, थर्ड रो में 2 है ऑलरेडी 0, थर्ड में देखिए नंबर ऑफ वंस ऑड है, एक 1 लगाया, फोर्थ रो में नंबर ऑफ वंस आर 2 0, नेक्स्ट में 3 है तो यहाँ 1, और लास्ट में 2 है तो 0. ठीक है, दिस इज एल आर सी, लॉन्गिट्यूडनल रिडंडेंसी चेक. इट इज रिटन करेक्टली, एट दैट टाइम इट वॉज रेड इन रॉन्ग वे, बट यहाँ पर क्या किया है, रो वाइज जो पैरिटीज लगाई हैं वो इस एक्स्ट्रा कॉलम में यहाँ कंसीडर की गई है.
नेक्स्ट वन वर्टिकली वीआरसी लगी है. वीआरसी आप फर्स्ट इधर से देखिएगा, राइट हैंड साइड से फर्स्ट कॉलम में वीआरसी के यहाँ देखें अगर हम, तो 3 + 2 = 5 है. नेक्स्ट हमने लगाया वन, नेक्स्ट वन में 3 then 4 5 यहाँ 1 6 के लिए. नेक्स्ट वन इज 4 0 अगेन 1 एंड अब यहाँ मेन है. इसको हम इस तरह से वेरीफाई कर रहे हैं, अगर हम हॉरिजॉन्टली देखें तो नंबर ऑफ वंस 3 है तो यहाँ 1 लगाया, और इधर भी देखेंगे तो नंबर ऑफ वंस 3 है वो 1 लगा. तो यहाँ पर जो ये वाला पैरिटी होगा ये एलआरसी और वीआरसी दोनों को वेरीफाई करेगा. ठीक है, इस मेथड में क्या होगा, अगर आप कोई भी एक चेंज करते हैं इस चेंज यहाँ पर देखते हैं, सपोज ये हमारा आ गया 1, ये हमारा ट्रांसमिशन टाइम पर 1 बन गया. अब एलआरसी और वीआरसी जो सेक्शन का साइज था 4 बिट वो 5 बिट हो गया, जो कॉलम्स सॉरी रोज आपके जितने भी थे 3 + 3 = 6 = 7 थे, अब वो 8 रोज जाएंगे टू द रिसीवर. तो हमने यहाँ एक चेंज किया तो आप देखिए यहाँ पर एक साइड तो कैच होगा ही होगा. यहाँ पर अगर हमारा इसमें कॉलम वाइज देखें तो नंबर ऑफ वंस कितने हुए 5, जबकि यहाँ पर रिडंडेंट ये जो पैरिटी बिट है वो 0 है, यहाँ कैच हो गया. इट मीन्स देर इज़ सम एरर. अगर हम देखें अगर इसको लॉन्गिट्यूडनल टाइप में 2 3 अगेन यहाँ भी कैच हुआ. ठीक है, फिर बात आती है कि हमारा जो लिमिटेशन थी, अगर एक ही डेटा में 2 एरर आ जाती है, एक ही डेटा में 2 एरर आ जाती है, मीन्स एक ये और एक ये 2 एरर आ गई एक ही डेटा सेक्शन में. अब यहाँ पर देखिएगा, सबसे पहले आप देखिए एक कॉलम वाइज पैरिटी कैच हुई, मीन्स यहाँ पर एरर है. इधर देखें इधर भी एरर है. अगर ये लॉन्गिट्यूडनल वे में फेल हो जाती है, लॉन्गिट्यूडनल वे में बिल्कुल पैरिटी का कोई प्रॉब्लम नहीं है बिकॉज देयर इज़ 1, तो यहाँ पर 1 है तो ये बिल्कुल पैरिटी इवन दिखा रहा है. यहाँ ये मेथड फेल हो जाता है तो कम से कम यहाँ वर्टिकली फॉर्म में ये मेथड इसको कैच कर लेगा. ठीक है, तो ये बेनिफिट है 2 डायमेंशनल का. 1 डायमेंशनल में क्या था कि अगर 2 चेंजेस हैं तो वो कैच नहीं कर पाता था. सेम वे अगर एक कॉलम में दो चेंजेस हैं, एक तो ये 1 बन गया और एक ये 1 बन गया. ठीक है, एक कॉलम में 2 चेंजेस हैं, इसको हम देखें नंबर ऑफ वंस कितने हुए 2 3 4 5 6 7 8. अगर कॉलम को देखें तो हमारा ये वाला ठीक पैरिटी लगा हुआ, लेकिन अगर इसको हम देखें रो मीन्स लॉन्गिट्यूडनल, तो लॉन्गिट्यूडनल में ये कैच हो जाता है. नंबर ऑफ वंस इन दिस कॉलम आर 3, नंबर ऑफ वंस इन दिस कॉलम आर 5, तो यहाँ पर कैच हुआ, यहाँ पर मेथड के अकॉर्डिंग फेल हुआ. तो ये मेथड बेनिफिशियल है एज़ कम्पेयर टू इंडिविजुअल एलआरसी और वीआरसी. अब इस मेथड में भी कुछ प्रॉब्लम है. प्रॉब्लम क्या है कि मान लीजिए यहाँ एक चेंज आया और एक यहाँ चेंज आया. ठीक है, एक सेक्शन में 2 कॉलम्स में चेंज आया, किसी दूसरे सेक्शन में कॉरस्पॉन्डिंग कॉलम्स सेम है, कॉरस्पॉन्डिंग यहाँ 1 बना और यहाँ पर 0 बना. ठीक है, अब आप अगर इस सेक्शन जो आपके 2 सेक्शंस में अलग अलग चेंजेस आए हैं, 2 2 चेंजेस इन ईच सेक्शन और कॉरस्पॉन्डिंग कॉलम भी सेम है बाई चांस, तो ये देखिएगा क्या है, क्या एरर. आप इस कॉलम में देखिए 1 2 3 4 बिल्कुल कोई एरर कैच नहीं हुई, मीन्स मेथड फेल हुआ. नेक्स्ट यहाँ पर 1 2 3 4 अगेन 1 2 3 4 5 6 अगेन यहाँ पर भी कैच नहीं हुआ. इस साइड देखेंगे तो यहाँ भी बिल्कुल करेक्ट है, यहाँ भी मेथड फेल है और यहाँ भी मेथड फेल है. तो इस तरह के केसेस की अगर 2 सेक्शंस में डेटा चेंज हुआ, बिट्स चेंज हुई हैं, लेकिन कॉरस्पॉन्डिंग कॉलम दोनों में सेम है, तो ये मेथड वहाँ भी फेल हो जाता है. दिस इज लिमिटेशन ऑफ 2 डायमेंशनल एलआरसी, 2 डायमेंशनल पैरिटी मेथड. नेक्स्ट इज सीआरसी. बिफोर सीआरसी वी विल डिस्कस हियर, फर्स्ट चेकसम. व्हाट इज चेकसम? द डेटा इज डिवाइडेड इनटू मल्टीपल सेक्शंस. इफ वी हैव कोड फॉर दैट इज सपोज 50 बिट्स, तो हम यहाँ पर अगर लें 10 10 बिट्स के 5 सेक्शंस बनाए 3 4 5, इनको प्लस कर देते हैं. प्लस करने के बाद जो प्लस करेंगे दैट विल बी यूजिंग 1's कॉम्प्लीमेंट और 2's कॉम्प्लीमेंट. ये कभी आपने डिजिटल में किए होंगे मेथड्स, तो 1's और 2's कॉम्प्लीमेंट का बेनिफिट ये होता है कि जो एडिशन है, अगर कोई कैरी आएगा तो उसको क्या कर दिया जाता है 1's कॉम्प्लीमेंट में, तो LSB में ऐड किया जाता है, और 2's कॉम्प्लीमेंट में इसको इग्नोर किया जाता है. एम इज़ कि जो हमारा ये आंसर रहेगा ये अगर 10 बिट्स का है तो आंसर मस्ट बी ऑफ 10 बिट. दिस इज़ द बेनिफिट. सो स्टूडेंट्स यहाँ पर आप देखिएगा जो मल्टीपल सेक्शंस बने NN बिट के, मीन्स 10 10 बिट के हमारे 5 सेक्शन बने या K सेक्शंस बने, उनको प्लस किया गया यूजिंग 1's कॉम्प्लीमेंट
देखिए मेंशन भी है कॉम्प्लीमेंट मेथड से हम ऐड करेंगे, रीजन बीइंग कि कॉम्प्लीमेंट मेथड यूज़ नहीं करेंगे तो नंबर ऑफ बिट्स सम में ज़्यादा आ जाएंगी, और कॉम्प्लीमेंट का मेन प्रॉपर्टी यही होता है कि अगर 10 बिट का कोड है तो 10 बिट में ही आंसर आएगा। ये कोड अब आपका फर्दर चेकसम बन गया। ये चेकसम आपका क्या है जो हम OSI मॉडल में करते थे, दैट इज़ ट्रेलर T2। ये पास किया गया थ्रू ट्रांसमिशन मीडिया अलॉन्ग विद द फ्रेम डेटा एट द रिसीवर एंड अगेन द चेकसम इज़ एडेड। अब यहाँ पर क्या किया जाता है, चेकसम को भी K+1 सेक्शन माना जाता है, और ऐड करने के बाद सम देखा जाता है। अगर सम के अंदर ऑल वंस आएंगे तो एक्सेप्ट होगा, अगर आंसर ऑल वंस नहीं आया, ये प्रॉपर्टी इस वजह से आई क्योंकि चेकसम हमारा यूजिंग वंस कॉम्प्लीमेंट वहाँ हमने कैलकुलेट किया था। तो स्टूडेंट ऐसा नहीं है कि आप कोई भी सम मेथड ये यूज़ करें, तो यहाँ पर प्रॉपर्टी प्रॉपर क्या है, वंस कॉम्प्लीमेंट या इधर और टूज कॉम्प्लीमेंट। सो चेकसम को भी K+1 सेक्शन ऐड करते एज्यूम करते हुए इसमें प्लस किया जाता है, और सम में अगर ऑल वंस हैं तो आप डाटा जो है फ्रेम का एक्सेप्ट होगा, अदरवाइज रिजेक्ट होगा। सो दिस इज़ ईजी मैथड चेकसम मैथड। तो बट यहाँ पर भी प्रॉब्लम क्या है, वही प्रॉब्लम है कि अगर एट ए टाइम दो रोज में दो सेक्शंस में सेम कॉलम्स में एरर आती है, 1 0 बन जाए और 0 1 बन जाता है तो भी एरर कैच नहीं हो पाएगी, जिससे डाटा का मीनिंग तो चेंज हुआ बट वहाँ मेथड इसे सर्च नहीं कर पाएगा। एक सेक्शन में 0 था वो 1 बना, दूसरे में 1 था उसी कॉरेस्पॉन्डिंग कॉलम में ही 1 0 बन गया, तो सम तो सेम ही आएगा। हाँ लेकिन जीरोज दो हैं वो 1 बने या 1 2 हैं वो जीरोज बने तो ईजीली वो उसे कैच कर पाएगा, मीन्स फाइंड आउट कर पाएगा कि फ्रेम में एरर है। चलिए ये हमारा कंसेप्ट था डेटा यूनिट चेकसम का, अलॉन्ग विद द डेटा द चेकसम इज ट्रांसमिटेड। नेक्स्ट वन इज वी विल डिस्कस द मेन फॉर्मेट दैट इज CRC। CRC में देखिए सबसे पहले क्या होता है, एक डिवाइडर होता है। यहाँ पर अगर हम देखें डिवाइजर जो होगा डेटा के साथ एक हमारा फिक्स अल्गोरिथम है, डिवाइजर इज गिवन इन द अल्गोरिथम इन द प्रोटोकॉल इटसेल्फ। कि जो भी अगर इथरनेट यूज़ करें, इथरनेट में तो चेकसम यूज़ होता है, टोकन रिंग है उसमें हम यूज़ करेंगे, तो पहले से मेंशन होगा कि डिवाइज़र क्या होगा। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर डिवाइज़र की अगर साइज़ है N+1 बिट, तो सबसे पहले डाटा के साथ N नंबर ऑफ जीरोज एंड में ऐड कर दी जाती हैं। किस तरह से, यहाँ देखिए, जैसे मान लीजिए ये डिवाइज़र 4 बिट का है तो जो डिविडेंड है उसके एंड में 3 जीरोज़ को ऐड कर दिया गया। दोबारा देख लीजिएगा क्या कंसेप्ट है कि डेटा जिसको जिससे डिवाइड करना है, द डिवाइजर साइज इज इफ N+1 बिट देन N नंबर ऑफ जीरोज विल बी एम्बेडेड विद द डेटा इट्सेल्फ। उसके साथ N जीरोज को ऐड कर दिया, एंड में लगा दिया गया है, और अब डिवाइजर से उसे डिवाइड करेंगे, लेकिन डिवीजन अब की बार बाइनरी डिवीजन नहीं होगी, दैट इज बाइनरी मॉड्यूलो 2 डिवीजन, वो हम डिस्कस करेंगे। चलिए अब यहाँ पर जो N बिट का ही रिमाइंडर हमें कंसीडर करना है, एन बिट का रिमाइंडर जो आएगा उसको हम ये जो जीरोज लगाई है उससे रिप्लेस कर देंगे। मीन जो जीरोज हमने एन बिट की ये एन बिट जीरोज लगाई थी डेटा के साथ, हम ये CRC एन बिट का जो रिमाइंडर है वो 3 N bit का सेंड कर देंगे। और यहाँ पर रिसीवर एंड पर क्या होगा, अब जो डेटा है डेटा के साथ लास्ट टाइम हमने जीरोज कितनी लगाई थी, N, डिवाइजर वही सेम है दोनों एंड पर, सेंडर एंड पर भी और रिसीवर एंड पर भी। तो अब की बार जो N जीरोज थी वो रिप्लेस हो गई है N रिमाइंडर से, जो N बिट रिमाइंडर की है, और उसी डिवाइजर से दोबारा डिवाइड किया जाएगा। तो इस बार डिवाइड प्रॉपर होना चाहिए, मींस रिमाइंडर शुड बी जीरो। अगर रिमाइंडर जीरो है तो एक्सेप्ट होगा डेटा, अदरवाइज रिजेक्ट। तो ऐसे रेयर चांसेस होंगे कि डेटा में कहीं एरर भी है और तब भी रिमाइंडर जीरो। सो दिस इज़ द बेस्ट वन मेथड। चेकसम इज़ ऑल्सो गुड बट दिस वन इज़ हैविंग नो लिमिटेशन, नो कंसेप्ट कि जहाँ पर आपका रिमाइंडर जीरो आ जाए और डेटा में चेंजेस भी आए हो। अब नेक्स्ट लेते हैं कि ये जो डिवाइजर है ये कैसे सेलेक्ट होता है। डिवाइजर कुछ इस तरह से पॉलिनोमियल इक्वेशन गिवन होती है, अगर यहाँ पर X^7 है प्लस X^5 है, इट मीन्स X^6 इज जीरो। तो कंप्यूट कैसे किया जाता है, X1 इंटू X^7 प्लस 0 इंटू X^6, 1 इंटू X^5 प्लस 0 इंटू X^4, 0 इंटू X^3, 1 इंटू X^2, 1 इंटू X^1 एंड 1 इंटू X^0। तो अब पॉलिनोमियल क्या बना, इनको जो जो इनके कोफिशियंट्स हैं x के वो लिख लीजिएगा, 1 0 1 0 1 1 1।
ठीक है, ये बनेगा यहाँ पर, सॉरी दिस जीरोज 111, ठीक है, टोटल नंबर ऑफ बिट्स काउंट कर लीजिएगा कितने होने चाहिए, 8, ठीक है, ये बन गया डिवाइज़र। अब इसके अकॉर्डिंग अगर डिवाइड करें तो लास्ट में कितना करना है, 7 जीरोज़ साथ में लगानी होंगी। ठीक है स्टूडेंट्स, ऐसे ही कुछ अलग अलग ये इन्होंने कैलकुलेट करके दे दिए हैं, हमने भी कैलकुलेट किया। तो अलग अलग CRC 12, CRC 16, CRC ITU, CRC 32, ये अलग अलग फॉर्मेट यूज़ किए जाते हैं। तो जो भी प्रोटोकॉल आप पढ़ेंगे उसमें मेंशन होगा कौन सा CRC यूज़ किया है। CRC का मतलब है कौन सा डिवाइज़र इन्होंने स्टैंडर्ड यूज़ किया है। सेंडर एंड पर भी यही डिवाइज़र यूज़ होगा और रिसीवर एंड पर भी यही डिवाइज़र यूज़ होगा। ठीक है, चलिए अब देखते हैं इसकी डिवीज़न कैसे डिफरेंट है बाकियों से। डिवीज़न के लिए हमें मॉड्यूल मीन्स बाइनरी डिवीज़न पहली बार यहाँ पर भूल जानी इन द सेंस कि यहाँ पर देखिए फर्स्ट डिवीज़न, इन चार को हमने लिया, चार बिट को स्टार्टिंग में चार बिट को लिया और इनको अब यहाँ वन रखा, नीचे डिवाइज़र जो भी डिवाइज़र था वो रखा। सबट्रैक्ट करते टाइम भी आपको ध्यान रखना है यहाँ पर 0 - 1 1 होता है विदाउट एनी बोरो, बोरो यूज़ नहीं करनी। ये एक डिफरेंस है सिंपल कंसेप्ट में। और यहाँ पर देखिए 1 - 1 इज़ 0, 0 - 0 इज़ 0, 1 - 1 इज़ 1, नो बोरो। नेक्स्ट बिट आ गई, चार बिट होनी चाहिए, ये भी नहीं देखना। देखिए यहाँ पर भी आपको नोट कीजिए, ये जो चार बिट का हमने कोड यूज़ किया और जो डिवाइज़र है, डिवाइज़र बड़ा है अगर बाइनरी कंसेप्ट देखें तो, लेकिन हमें ये यूज़ नहीं करना, हमें सिर्फ देखना है कि चार बिट पूरे होने चाहिए। अब यहाँ 4 बिट कंप्लीट हुए, हमें पता है यहाँ पर बोरो कंसेप्ट नहीं है, 0 - 1 इज़ 1, 0 1, फिर से नेक्स्ट बिट आई, फर्दर 1 1 ऊपर जाएगा, बिट्स कंप्लीट होने चाहिए, बस इतना ही हमें देखना है, 0 - 1 इज़ 1, अगेन 1 - 0 इज़ 0, कोई बोरो नहीं, कुछ नहीं, 0 - 1 इज़ 1, एंड सो ऑन। अब यहाँ पर देखें, यहाँ पर जो डिफरेंस आया यहाँ इस कंसेप्ट पे, 0 - 1 इज़ 1, 1 - 1 इज़ 1 - 0 इज़ 0, ये आगे, अब नीचे आया 0, 3 बिट हुआ, काम नहीं चलेगा, फिर ऊपर हमने 0 रखा, एक और 0 लगाया, 4 बिट कंप्लीट, उसके बाद 1। हमें ये नहीं देखना कि जो 4 बिट का पैटर्न है वो डिवाइजर से बड़ा है कि छोटा, सिंपली मॉड्यूलो 2 डिवीजन इन्होंने लिखा, मॉड्यूलो 2 डिवीजन इस मेथड से होगी, 0 - 1 इज़ 1, 0 0। अब चाहे ये बना सिर्फ 1 ही है, बाकी जीरोज़ हैं, लेकिन हमें कितने बिट का कंसीडर करना है यहाँ पर, 3 बिट रिमाइंडर, 3 बिट रिमाइंडर। CRC क्या बनेगा, CRC विल बी 0 0 1। अब ये बिट यहाँ से रिप्लेस कर दी जाएंगी, जब सेंड करेंगे तो क्या जाएगा, 0 0 1 एट द प्लेस ऑफ दीज 3 जीरोज़, इसको भेजा जाएगा। अब नेक्स्ट है रिसीवर एंड पर, जब आप रिसीवर एंड पर इसे रिसीव करेंगे और इसको वेरीफाई करेंगे तो आप खुद देख पाएंगे यहाँ इसमें मेंशन नहीं है, अदरवाइज़ यहाँ जब डिवीजन करेंगे द रिज़ल्ट विल बी टोटली आंसर विल बी रिमाइंडर दैट विल बी 0। तो चलिए ये 0 0, यहाँ ये 1 था ना, तो हमारा रिमाइंडर 1 था, तो दिस टाइम वी विल यूज़ हियर 1, ठीक है, लेट वी आर एट द रिसीवर एंड। बाकी तो पूरे डिवीजन ऐसे ही रहेगी, 0 0 था तो 0 0, लास्ट में क्या आता रिमाइंडर में, 1, हमने 1 प्लेस कर दिया, तो हुआ करेक्ट या नहीं, बिल्कुल ये 0 आ गए, ठीक है। ये क्या था, CRC जो रिमाइंडर लास्ट टाइम हमने सेंडर एंड पर कंप्यूट किया, रिसीवर एंड पर इस CRC को एट द एंड रखा जाता है, क्योंकि ये CRC n बिट का है, ये डिवाइज़र आपका n+1 बिट का है, तो यही कंसेप्ट यूज़ होगा। अगर CRC 32 है तो मतलब 33 बिट्स हैं आपके डिवाइज़र में, तो 32 बिट्स यहाँ जीरोज़ ऐड होंगी पहले, फिर डिवाइड किया जाएगा मॉड्यूलो 2 डिवीजन से, फिर जो CRC जाएगा दैट विल बी ऑफ 32 बिट्स। तो ये प्रोसीजर रहेगा एंड इट इज़ वेरी सेफ वन, जिसमें कहीं कोई चांस नहीं है कि एरर है तब भी डेटा ये एक्सेप्ट करेगा। तो स्टूडेंट्स, ये है एरर डिटेक्शन मेथड, एरर करेक्शन मेथड दैट इज़ हैमिंग कोड। आई एम सेंडिंग सम अदर वीडियो ऑल्सो दैट इज़ फॉर फर्स्ट ईयर, बट द कंसेप्ट इज़ मोर क्लियर इन दैट पार्ट, कि किस तरह से आप नंबर ऑफ पैरिटी बिट्स को डिसाइड करते हैं। तो यहाँ पर एम बिट है डेटा और आर बिट है रिडंडेंसी बिट, इसको भी देख लेते हैं। ये जो लोकेशंस हैं P0, जस्ट ए मिनट, लोकेशंस आर P0, P1, P4 एंड P8, ये हमेशा क्या रहेंगे, 2^0, 2^1, 2^2 एंड 2^3, और कोई लोकेशन नहीं होंगे। दूसरा हमारा रूल है कि किसी भी तरह से कोई भी डेटा यूनिट है, यहाँ पर डेटा हमारा 7 बिट का है और 4 बिट यहाँ पर हमने लिए पैरिटी बिट्स, ठीक है। नेक्स्ट वन, इस कोड में किस तरह से हमने पैरिटीज़ को यूज़ किया है वो उस वीडियो में और क्लियर होगा।
तो यहाँ पर सिंपली अभी हम इतना ही क्लोज करते हैं, तो वीडियो आपको अलग से सेंड की जाएगी एरर करेक्शन मेथड के लिए. थैंक यू स्टूडेंट्स.